नमस्कार, मैं हूं जितेंद्र कुमार झा और आप देख रहे हैं लखीसराय मिरर। हम लोग अभी मौजूद हैं लखीसराय जिला में और लखीसराय जिला का जो सेंटर है वो कटिहार गया था। कटिहार में इन लोग का रनिंग हुआ था। उसके बाद गढ़वाल ग्राउंड पे इनका रनिंग हुआ था। वहाँ पे इनका जो है मेडिकल का प्रोसेस भी 1 महीने के अंदर में हो गया, लेकिन उसके बाद पोस्टपोन करते गया एग्जाम को और अभी तक 2022 का ये जनवरी चल रहा है और अभी तक जो है इन लोग का आर्मी का एग्जाम नहीं हुआ। इसको लेके आज ट्विटर पे 1 मिलियन से ज़्यादा जो है हैशटैग जस्टिस फॉर आर्मी स्टूडेंट के नाम से ट्विटर पे काफ़ी तेजी से ट्रेंड कर रहा है। जिस तरह से आरबी एनटीपीसी का 9 मिलियन से ज़्यादा ट्वीट हुआ था, 90 लाख से ज़्यादा ट्वीट हुआ था, उसी तरह जो रोजगार पाने में जो युवा जो सुबह सुबह खास करके सेना में जाने की तैयारी करते हैं, जो मेहनत करते हैं, सुबह 4 बजे के करीब में ग्राउंड आते हैं और दिन सुबह में अपना मेहनत करते हैं और सेना में जाने की चाहत रखते हैं, उनका जो अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है। तो बताइए, पिछला एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है। 30 साल का जो वैकेंसी है जो आपको बताते हैं, आप 2-3 साल कोरोना को छोड़ दीजिए, उससे पहले आर्मी की जो वैकेंसी होती थी वो पंक्चुअल होती थी, मतलब एकदम टाइम पे होती थी। पूरा जनवरी से लेकर मार्च तक में पूरा भर्ती को निपटा लिया जाता था। जो रेजिमेंट में जिनको जाना था उनको भेज दिया जाता था। लेकिन अभी 2-3 वर्षों से ऐसा हो रहा है कि जो आर्मी की वैकेंसी है और डिफेंस की, आर्मी नहीं का कुछ और वैकेंसी है, एयरफोर्स की अगर हम बात करें, एयरफोर्स में साल में 2 एग्जाम होता है। जो भी कैंडिडेट एस्पायरेंट इनकी तैयारी करते हैं उनको पता होगा कि साल में एयरफोर्स का 2 वैकेंसियां निकलती है और उसमें जो स्टूडेंट हैं उनका भी जो है वो अभी एग्जाम हो चुका है, लेकिन रिजल्ट उनका भी नहीं आया। जो अप्रैल 2021 में एग्जाम एडमिट कार्ड आया था, परीक्षा फॉर्म भराया था और अगस्त में इसका एग्जाम लिया गया एयरफोर्स का। तो एयरफोर्स का भी जो वैकेंसी है, जिसको डिफेंस में माना जाता था कि पंक्चुअल रहती थी, टाइम पे आती थी, वो भी वैकेंसियां शायद लेट लतीफी हो रही है। कोरोना भी इसकी कुछ वजह हो सकती है। हालांकि मैं आपको बताना चाहता हूं, जिस तरह से आरआरबी एनटीपीसी को पूरे देश में खास करके बिहारी छात्रों ने जिस तरह से लताड़ा है, आरआरबी को लताड़ा है और कुछ शिक्षकों का भी अहम योगदान रहा है, उस तरह से आर्मी नहीं है। आर्मी बिल्कुल फेयर एग्जाम होता है। आर्मी में न तो कोई धांधली होता है, न भी किसी तरह का करप्शन का बात होता है। आपको क्या वजह है इसके पीछे, रेल मिनिस्टर को, माफ कीजिएगा, डिफेंस मिनिस्टर को, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को ध्यान देना चाहिए। और ये जो छात्र ट्वीट कर रहे हैं, 1 मिलियन से ज़्यादा ट्वीट हो चुका है कि जो है आप एग्जाम लीजिए, जल्दी से जल्दी हमारा एग्जाम कंडक्ट कराइए। पूरे बहुत सारे स्टेट्स हैं, बिहार है, यूपी है, जहाँ पे एग्जाम नहीं हुआ है आर्मी का। जो भी वजह हो, इंडियन आर्मी का हम सैल्यूट करते हैं, दिल से सलाम करते हैं। और इस मिट्टी का, लखीसराय की मिट्टी जहां से सैकड़ों नहीं हजारों नौजवान जो है सेना में जा चुके हैं और अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो कैंडिडेट हैं जिनका जो एग्जाम नहीं हुआ है, जो दौड़ में क्वालिफाई किए हैं, कुछ आर्मी के एस्पायरेंट से हम बात करते हैं कि किस तरह से अभी वो तैयारी कर रहे हैं और क्या इनकी समस्या है। क्या नाम हुआ आपका? नीरज कुमार। नीरज जी, आप कैमरामैन थोड़ा आगे आइए। क्या समस्या है मुख्य आपका? मेरा समस्या यह है कि पिछले एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है आर्मी का। दौड़ हो गया है, एग्जाम अभी तक नहीं। दौड़ निकाल लिए? हाँ। कितना में दौड़े थे आप? 17 मार्च को दौड़े थे। मतलब कितना सेकंड में आप क्वालिफाई किए थे? 5 में दौड़े। 5 मतलब गुड, एक्सीलेंट आया था। गुड आया था आपका, ठीक है। अच्छा ये बताइए, आपका कटिहार में दौड़ हुआ था। हाँ। जो दर्शक है उनको हम बताना चाहते हैं, इस बार जो आर्मी का जो वैकेंसी था ना, और खास करके भर्ती था, जो इस बार जिनका जॉब हो जाएगा वो अपने आप को खुशनसीब समझेंगे। सही बात? बहुत टफ लिया गया था दौड़ इस बार। बहुत टफ लिया गया। सीना में भी छाट दिया गया, चेस्ट में भी छाटा गया था। तो यही समस्या है, मुख्य से एग्जाम नहीं लिया जा रहा है। नहीं लिया जा रहा। आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं? हाँ, पढ़ाई तो अभी नहीं चल रहा है, लॉकडाउन के कारण ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं। बस मतलब तैयारी कर रहे हैं। हाँ, तैयारी कर रहे हैं। क्या चाहते हैं? क्या चाहते हैं? वही कि एग्जाम हो जाए, डेट निकाल दे, फिक्स कर दे, रिजल्ट निकाल जाए, तब ना कब दौड़ पढ़िएगा, दौड़िए, कंफ्यूजन में हो गए। वही तो कंफ्यूजन है। 1 महीना बाद फिर भर्ती है। सही बात है ना? ठीक है। आपका क्या नाम है? विवेक राज। विवेक जी, आप भी दौड़े थे, पिछला बार क्वालिफाई किए थे? हाँ, अच्छा, 22 मार्च को। हाँ, आपका भी नहीं हुआ? अभी रिटर्न एग्जाम नहीं हुआ है, जो कि अब ये कंफ्यूज में हम है कि अब दौड़े की पढ़े। हाँ। ये कुछ समझ नहीं आ रहा। ये यदि कोई अभी एग्जाम ले लेता तो कंफ्यूज हम लोग का दूर हो जाता है। हाँ। कि जितना जल्दी एग्जाम लेता उतना जल्दी हम लोग का रिजल्ट सामने आ जाता है। हाँ। आपका क्या नाम हुआ? गणेश कुमार। गणेश जी, मुख्य समस्या क्या लग रही है स्टूडेंट का? सर, हमको यही लग रहा है कि जिस लड़का का दौड़ हो चुका है उसका भी रिटर्न अभी हुआ नहीं है। जिस बच्चा का एज इस बार था उसका एज पार हो जाएगा, उसकी हम मांग रहे हैं। जिस बच्चा का एज पार होगा उसका एज
हमको चाहिए एज को कुछ तो कम्प्रोमाइज करेंगे, एज में होगा ना कि एज को हमको चाहिए। जिसको बच्चा का एज बढ़ वो बच्चा फिर क्या करेगा, उस लायक तो रहेगा नहीं उसका रिटर्न का कंफर्म शीट कर रहे हैं कि हम लोग का ही मांग करेंगे, हम लोग का एज में कंप्रोमाइज करेंगे, कुछ ना कुछ कंप्रोमाइज करेंगे कि हम लोग का रिटर्न का भी डेट दिया जाए, हम यही मांग करेंगे सरकार से। 17.5 से कैसे एज होता है, खास करके टेक्निकल जीडी का टेक्निकल के लिए 23 साल 23 साल होता है। मतलब आप और एज की मांग कर रहे हैं? सर एज का मांग करेंगे मतलब क्योंकि कोरोना टाइम में लास्ट टाइम मेरा एज है तो फिर एज निकल जाएगा तो हम क्या करेंगे सर। हाँ। इसी का वेट कर रहे हैं, साल भर से हम वेट कर रहे हैं सर। इसका भी रिटर्न ही नहीं क्लियर किया तो हम लोग का कहाँ से भर्ती देगा, भर्ती देगा तब तो हम लोग अटेंड कर पाएंगे भर्ती को। हम ये कहना चाहेंगे, सिर्फ सरकार से ही मांग करेंगे हम लोग का रिटर्न बहुत जल्द से जल्द लिया जाए और एज को कम्प्रोमाइज किया जाए, एज को थोड़ा सा छूट दिया जाए। जिस बच्चा के एज पार हो चुका है क्या करेगा बच्चा, उस तो आराम से बैठ जाएगा, जो मेहनत किया सारा मेहनत व्यर्थ हो जाएगा। कुछ और स्टूडेंट से बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका? निरंजन कुमार। निरंजन जी कैसे दौड़ते हैं थोड़ा बताइए, मेहनत भी लगता है दौड़ते दौड़ने हैं, में। सुबह शाम तो शरीर सुखार है सर, शरीर था 80 केजी, यहाँ फिर 62 केजी फूल रहा है। बहुत मेहनत करते 80 हैं। केजी आपका वेट है? जी अभी नहीं, अच्छा अभी पहले तो था? जी सर। ओवर वेट थे आर्मी में तो 52 से 60 केजी तक लेता है। हाँ सर। हाँ तो आप मतलब वेट कम कर लिए? वेट कम कर नहीं, मतलब आर्मी के तैयारी के लिए इतना हम मतलब शाम सुबह मेहनत करते हैं तो वेट कम हो भी करेगा। हाँ। क्या लगता है इस बार कितना का दौड़ अभी बना हुआ है आपका? अभी 5-5 का दौड़ है। 5-5 का। इस बार लग रहा है सफलता पाइएगा? बहुत अच्छी लग रहा है कि सफलता पा जाएंगे, लेकिन अभी तक डेट आया ही नहीं। डेट आए नहीं, लेकिन कोशिश करते रहिए, करत अभ्यास। जो आपका क्या नाम हुआ? मेरा नाम धीरेन्द्र कुमार। धीरेन्द्र जी क्या कहना चाहिएगा खास करके जो जवानों की जो समस्या है? सर मैं ये कहना चाहूँगा कि जितने भी जवान हैं सर, जितने भी कैंडिडेट है जो यहाँ फिजिकल करते हैं सर, आर्मी की तैयारी, आर्मी, बिहार पुलिस, सिविल सिटी जो भी हो, उसका सर समय से ना ही तो एग्जाम हो रहा है सर, ना ही तो फिजिकल हो रहा है, जिससे लड़के के एज के ऊपर सर प्रभाव पड़ता है। पिछले साल सर आर्मी का जो भी वैकेंसी हुआ था उसमें बहुत सारे लड़के फिट थे जो कि मेहनत से तैयारी कर रहे हैं कि उसका एग्जाम हो जाए, लेकिन समय से सरकार एग्जाम नहीं ले रही है, जिससे लड़के में कंफ्यूजन सर है कि हम क्या करें। अब तो सरकार से मतलब यही दरख्वास्त है कि वो जल्द से जल्द समय से एग्जाम कंडक्ट करवाएं ताकि जो लड़का सफल है वो सफल हो सके। जी बिल्कुल सुन रहे हैं ये लोग जो आर्मी के एस्पायरेंट हैं, इनका भी कहना सही है। तो आर्मी के जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उनसे हमारी आग्रह है कि इनकी समस्या को जल्द से जल्द सुना जाए और एग्जाम कंडक्ट कराया जाए और इस साल जो वैकेंसी है वो टाइम पे दिया जाए। देखते रहिए लखीसराय मिरर। धन्यवाद।